हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल आर के कार लाइफ में एक बार फिर से। तो दोस्तों देखो, ये है डिजायर डीजल है ना। और इसमें एक तो क्या बोलते हैं, ये वाटर मार्क आ रहा है, मतलब यानी कि डीजल फिल्टर होता है ना, उसके अंदर हल्की सी भी पानी की मात्रा आ जाती है तो ये मार्क आ जाता है ना। पहले तो ये भी एक इसमें प्रॉब्लम है। तो दोस्तों एक चीज़ और बता दूं मैं आपको, इस गाड़ी के अंदर है ना एक वॉइस आ रहा है, मतलब पीछे की तरफ क्या एक काफ़ी भयंकर वॉइस आ रहा है। और ये भाई साथ में ही है जिनकी ये गाड़ी है, मतलब ये ड्राइवर है, भाई चलाता है गाड़ी, डॉक्टर साहब की है। अब ये वॉइस है ना एक छोटी सी, यानी कि ये मान के चलिए खुद ही अपन खुद कर सकते हैं इस वॉइस का सॉल्यूशन, इतना छोटा होता है, मतलब कि क्योंकि गाड़ी जब धीरे धीरे पुरानी हो जाती है तो वो हो जाता है वॉइस। अब अपन ये मान के चलिए मैं आपको दिखाता देता हूँ कि इसमें आपको किस तरीके से सॉल्यूशन कर सकते हैं आप। तो पहले आवाज़ सुना देता हूँ। देखो आपको मैं सामने दचकों में जोर से फेंकूँगा गाड़ी को, थोड़ा तेज ही गिराऊंगा, तब देखना आवाज़ आएगी पीछे से। देखो दोस्तों, ये मैंने गाड़ी कुदाई, ये देखो ये वो है ना पीछे घट दिन से आप लोगों ने सुना एक। देखो मैं फिर से और तेज तेज कुदाता हूँ, देखो गाड़ी को, ये देखो दोस्तों, ये देखो पीछे से वही जा रहा है एक। यानी जैसे अपन कोई भी जंप या कोई ऐसी चीज़ को कुदाते हैं ना तब आता है, देखो अब आएगा फिर। ये देखो हल्का हल्का, यानी कि इस तरीके से वॉइस आता है इसमें। यानी जैसे कोई भी अपन जंप या गाड़ी को कोई भी ऐसे उस जगह पे कुदाएंगे ना तो उस जगह पे आता है। तो ये तो इधर तो है, चलो जंप पे चलते हैं, कोई जंप कुदा के दिखाता हूँ आपको। आगे ही चलते हैं, जंप है ना आगे, चलो आगे जा। तो दोस्तों ये देखो सामने जंप आ चुके हैं। अब मैं हल्की सी थोड़ी स्पीड में कुदा के आपको आवाज़ सुना देता हूँ ताकि अच्छे से आवाज़ आ जाए। देखो ये देखो पीछे, देखो पीछे से घट घट एकदम, यानी अजीब सी आवाज़ आती है जैसे कोई चीज़ गिर रही हो। ये देखो, अब ये आवाज़ का सॉल्यूशन दोस्तों बहुत छोटा है। मैंने इस भाई को भी यही बोला कि आप खुद घर पर कर सकते हैं आराम से, कोई हार्ड वर्क नहीं है। सिर्फ पार्ट से जो आपको मार्केट से खरीदो चाहे कंपनी से खरीदो, आप खुद रिप्लेस करो, चेंज कर लो, बहुत ईजी होता है, कोई हार्ड वर्क है नहीं उसमें। तो चलो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो आप खुद भी किस तरीके से और क्या सॉल्यूशन है, पीछे से क्यों आ रही है आवाज़, वो चीज़ भी मैं आपको दिखा देता हूँ। और किस तरीके से चेक करना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि भाई आपके पार्ट सही हैं या ख़राब है। चलो पहले दुकान ले लेता हूँ। तो दोस्तों ये देखिए हम दुकान पर आ चुके हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ। देखो एक चीज़, देखो प्रॉब्लम इसमें क्या है। देखो एक तो इसका शॉकर देखो लीक है ना, और उधर वाला भी जा रहा है। अब एक तो तरीका ये भाई नीचे झुक के देख लो अपना शॉकर लीक है क्या, अगर उसमें ऑयल की सीम आ रही तो समझ लो शॉकर ख़राब है। एक तरीका वो होता है खोल कर चेक करने का, जिससे क्या शॉकर जाम हो जाते हैं तो भी यही प्रॉब्लम आती है। तो मैं दोनों तरीका आपको दिखाऊंगा। और देखो कितना ईजी है शॉकर डालना, बहुत ईजी है, आप खुद घर पर डाल सकते हैं। दोस्तों मैं क्या बोल रहा हूँ, 5 मिनट लगती है सिर्फ। तो चलो मैं आपको दिखा देता हूँ पूरा प्रोसेस, वीडियो बनवाएंगे भाई से। डिग्गी खोल लेता हूँ। देखो डिग्गी में से डलता है शॉकर। मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, देखो ऊपर की साइड यहाँ से खुलता है। देखो ये लॉक है ना, ये लॉक हटेंगे तो मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे हटेंगे और कितने प्यार से लगते हैं ये। तो रुको, नहीं रहने दो, इसको रहने दो, ये सब रहने दो, कुछ मत छेड़ो। तो रुको मैं अभी 1 सेकंड फिर चालू करता हूँ काम। हाँ ये सब्जी तो पटक दो यार। तो दोस्तों ये देखो इस तरीके से एक तो 16 रिंग पाना लगेगा और एक 6-7 की चाबी जो यहाँ से लॉक रोकने काम आता है। वीडियो बनाना आप पकड़ो, हाँ बस। तो देखो इस तरीके से इसे रोकना है और यूँ खोलते रहना है। तो दोस्तों ये देखो इस तरीके से, यानी इसे धीरे धीरे खोलना है। तो मैं अभी खोल लेता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ। देखो तो दोस्तों देखो इस तरीके से नट खोलने के बाद में ये वाशर हटाया और कुछ नहीं करना आपको। देखो ये गुट कट गया और ये शॉकर अपना फ्री हो गया। अब नीचे से खोलना है, नीचे से भी सिंपल है बहुत। देखो मैं अभी खोल के निकाल के दिखा रहा हूँ। देखो ये तो हो गया काम। अब नीचे से खोलना है, जो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, जिस तरीके से अपन ने ऊपर से खोला है ना, मतलब जिस पाने से अपन ने ऊपर से खोला है 17 नंबर पाना, उसी पाने से अपन को नीचे से भी खोलना है। देखो मैंने नट ढीला कर दिया थोड़ा सा। तो ये देखो इस नट को खोलना है बस। ये देखो मैं भी खोल रहा हूँ और आपको पूरा खोल लेता हूँ, बस और कुछ नहीं करना दोस्तों, इस तरीके से खोलते रहना है बस। ये देखो, चलो मैं खोल लेता हूँ फिर निकालते टाइम दिखाता हूँ आपको शॉकर। तो ये देखिए दोस्तों नट खोल दिया। अब नट खोलने के बाद में करना क्या है, देखो मैंने पहले तो हथौड़ी मार ली इस पर, यानी यूँ इसको वाइब्रेट करना है। वाइब्रेट करने से क्या है, इसमें जो मिट्टी होती है ना वो निकल जाती है
वाइब्रेट करने के बाद में पाना खाए वो ये देखो। हाँ, वाइब्रेट करने के बाद में इसके पीछे यानी ये पाना लगाया मैंने, वही बेरिंग पाना है ना वो। ऊपर से यूज करना है इसको यार, ये अटक रहा दिखे कोई चीज़ में। हाँ अट रहा है वो। हाँ बस देखो यूँ किया इसको, यूँ यानी हल्का हल्का दाब देते हुए, और या फिर यूँ हल्की हल्की चोट मार दो बस कोई भी चीज़ से। ये देखो ये आ गया, ये शोकर बाहर आ गया। ये देखो काफ़ी ईजी है। ये देखो ये आ गया शोकर बाहर। अब आपको दिखाता हूँ देखो इसको खत्म किया आएगा। अब देखो दोस्तों, इसको नीचे से पकड़ना, आप नीचे से पकड़ना इसको, नीचे से पकड़ो। देखो इसको यूँ उठा के देखो, पकड़ लो, यूँ उठाया, देखो ये उठाया है ना। अब ये देखो ये गया गपदनी से अंदर, मतलब ये देखो लोड ले ही नहीं रहा। ये देखो ये देखो ये हल्की सी दाब दी, और ये देखो दाब देने की जैसे नहीं यूँ करके यूँ छोड़ा, और ये देखो ये गया अंदर। ये देखो बिल्कुल ख़त्म है। यानी कि ये इस तरीके खींच के चेक करना है। ये देखो ये खींचा, देखो खींचने में थोड़ा टाइट, पर जाती टाइम देखना है ये गया बस। तो इस तरीके ये जा रहा है तो इसका मतलब ये ख़त्म है। नया लाते हो, नया चेक कराते हैं आपको। देखो शोकर बाहर निकालो। ये देखो दोस्तों गैब्रियल कंपनी का ओरिजिनल ये डाल रहा हूँ। अब देखो इसे दबा के दिखाओ, खींच कर दबा कर। देखो दोस्तों ये देखो दबाने, देखो दोनों हाथ की ताकत से दब रहा है। अब खींचो बाहर, देखो कितना टाइट खींच रहा है। देखो दबाओ, ये देखो दोस्तों इस तरीके से बहुत टाइट दबना चाहिए। मतलब ये देखिए अब दबाया, एक मिनट, हाँ दबाओ और छोड़ देना ना। ये दबाया, अब छोड़ दो, देखो अपना आप ऊपर आ रहा है थोड़ा बहुत। ये देखो अपना आप ऊपर आ रहा है। ये देखो फुल प्रेशर, मतलब दबाओ फिर से एक और बार। ये देखो कितना टाइट दबता है, और ये देखो छोड़ो, ये देखो ऊपर आ रहा है। ये देखो अब ये जो है ना, ये देखो दोस्तों आपको एक चीज़ और दिखा देता हूँ, दोनों चीज़ें। अब ये जैसा आपको शोकर मिलेगा ना, है ना, तो एक मिनट ये लेवरी हटा देता हूँ, पकड़ना शोकर को, है ना। हाँ बस। अब आपको लगाते टाइम करना क्या है, सिर्फ ये है ना, ये गुटका, ये एक गुटका इसमें निकाल देना। ये ऊपर वाला गुटका आपको निकाल लेना है, मतलब ये निकाल दो इसमें से। देखो एक सेकंड, ये गुटका यहाँ पर लगा दिया अपन ने, है ना। इसके ऊपर ये लगा दी बस, ये इसकी ये फिट हो गई। अब ये यूं का यूं जाके आपको लगा देना है सिर्फ, और ऊपर से वो गुटका लगेगा बस। ये कंप्लीट है सब कुछ सिस्टम। यूं का यूं लगाना है, तो मैं दिखा देता हूँ लगाने का भी आपको कितना ईजी है। देखो ये आ गया, वैसे आ गया थोड़ा बहुत, है ना। उठा दो हल्का सा बस इस जगह पर रख लो, है ना, रख लो, उठाओ थोड़ा सा। हाँ उठेगा, ऊपर चिपका दो ऊपर। ये देखो दोस्तों, है ना। अब ये इसको और उठाओ। हाँ उठा दो, कोई दिक्कत नहीं है। यानी कोई भी दो भाइयों का काम है सिर्फ। वैसे तो अगर मैं जेक लगा कर करूँगा तो अकेला भी हो जाएगा। चलो उठा देता हूँ। देखो ये उठ गया है ना। अब ये गुटका है ना, इसको इसमें यूँ, यानी ये चोंच वाला हिस्सा है ना, ये ऊपर रखना है। अरे थोड़ा तिरछा कर दिया आपने, सीधा रखो। चलो मैं कर लूँगा सीधा, पहले डेबरी अटका देता हूँ। देखो छोड़ दो, अब ये अटक चुका है। आराम से नीचे से अटकाना है, इसको अटका दिया, है ना। अब देखो मैं आपको दिखा देता हूँ कितना इजी प्रोसेस है ना। अब ये देखो ये आ गया ना। अब इसको यूँ अपन को ऊपर यूँ दबाना है। देखो दोस्तों यूँ एक हाथ से दबाया और ये अंदर गया। ये देखो ये शोकर हो चुका है फिट, और ये मैंने कसने का प्रोसेस चालू कर दिया। अब जैसे जैसे वो नट खोले थे वैसे वैसे कसना है बस। ये देखो ये अटक गई डेबरी। ये देखो जैसे जैसे मैंने खोले वैसे वैसे कसना है, और शोकर हो गया फिट। यानी कि खींच के आपको 10 मिनट लगेगी, और आप आपकी गाड़ी की नॉइज़ प्रॉब्लम घर पर ही सोल्व कर सकते हो। या फिर आपको कोई शोकर ख़त्म बताए तो आप खुद ही घर पर डाल सकते हो 5 मिनट में। सिर्फ एक ये 17 नंबर टूल्स है, 17 नंबर पाना लगेगा इसमें, रिंग पाना, और एक 6-7 की चाबी जो ऊपर का वो पकड़ने के लिए। और आप खुद अपनी गाड़ी का शोकर घर पर चेंज करो, और अपनी गाड़ी के नॉइज़ प्रॉब्लम और सस्पेंशन से आने वाली प्रॉब्लम है ना पीछे से, जैसे मान लिया अपन सवारी ज़्यादा भरते हैं उसके बाद में गाड़ी नीचे बैठने लग जाती है, तो वो सारी प्रॉब्लम आप खुद ही घर पर इस तरीके से सोल्व कर सकते हैं।
तो चलो ये कस देता हूँ, तो ऊपर करके दिखाता हूँ आपको। तो दोस्तों देखो, इसको कसने का तरीका ये है, वो 6-7 का पाना लिया, ऊपर फंसाया और इसमें यहाँ यूँ कसते रहना है। बस इस तरीके से धीरे धीरे कसते रहना है पूरे को। ये देखिए जैसे मैं कस रहा हूँ, फुल टाइट कर देना है इसको इस तरीके से। तो चलो मैं कर लेता हूँ। तो ये देखो दोस्तों, इस तरीके से फुल कस देना और ये हो गया शॉकर फिट। और अब ये इसकी ये लगा देनी है, ये इसकी अच्छे से फिटिंग करनी है, मतलब जो भी जैसा भी था सब कुछ वैसा ही फिट करना है। इनकी लॉक है। तो दोस्तों ये देखो, जैसे अपन ये लॉक हटाई थी ना, वैसे ही देखो इसको इसमें, यानी पहले तो इसमें यूँ अंदर दबाया और इसको यूँ, जितनी भी लॉक हटाएंगे अपन। और हटाने का तरीका देखो, मैं शुरू में बताना भूल गया था, इसलिए अब दोबारा बता देता हूँ। जो हटाने का तरीका ये है, इसको यानी बीच वाला हिस्सा इसको यूँ दबाया और फिर उसके बाद में इसको हल्का हल्का हिला के, ये देखो ये निकल गई बस। और फिर लगाते टाइम क्या है, इसको देखो यूँ इतना बाहर निकाल लेना है और यूँ किया और यूँ सिर्फ इसको यूँ इसमें यूँ किया, सॉरी यार, देखो यूँ है ना, इतना बाहर निकाल लेना है और फिर इसमें ये देखो है ना, इसमें यूँ पिनो दिया, पीछे का हिस्सा बाहर ही रहना चाहिए और यूँ दबा दिया, हो गया लॉक। तो चलो इस तरीके होता है शॉकर फिट। तो चलो आप दूसरा चेंज कर देता हूँ, फिर आपको आवाज़ सुनाऊँगा। तो ये देखो दोस्तों, दोनों शॉकर डाल दिए और देखो जैसे मैंने एक डाला ना, वैसे ही दूसरा डलेगा। बहुत इजी प्रोसेस है। तो अभी हम चलते हैं टेस्ट ड्राइव पे। अब आपको सुनाते हैं फिर से आवाज़। चलो लेते हैं दचकों में। और सेम प्रोसेस है, ध्यान रखना, एक जैसे डलता है जैसे दूसरा डलेगा और बहुत ईजी, आप लोग आराम से घर पे डाल सकते हो। तो ये देखो दोस्तों, फिर से हम ले आए हैं उसी रोड पर। अब देखो पीछे की आवाज़ पे आप गौर करना, जैसे पहले शायद मोबाइल में आ गई होगी पहले भी, क्योंकि बहुत तेज़ आ रही है, घट दिन एक आवाज़ आती है, मतलब गाड़ी जैसे लगता है पीछे से बहुत तेज़ गिरी नीचे। चलो फिर से कुदाते हैं और अब देखना आप लोग पीछे की आवाज़ है ना, नहीं आई ना। ये बाकी की आवाज़ दोस्तों सिर्फ बॉडी की आ रही है, क्योंकि काफ़ी पुरानी गाड़ी है ये। बॉडी के मतलब प्लाई वगैरह जो प्लास्टिक के ना, पीछे से जो आवाज़ थी ना घट गिरने की, वो बिल्कुल भी नहीं आई। ये देख लो, ये भाई साथ में ये देखिए जो इनको चलाते हैं, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही है पीछे से। और पीछे से सस्पेंशन में भी एक नई जान सी आ गई है ना, पीछे से वो लचक के चल रही थी वो नहीं चल रही अब, ये देखो। चलो तो आई होप वीडियो आपको पसंद आए हो। तो वीडियो अगर आप पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि ऐसी ही मैकेनिकल नॉलेज जो पब्लिक प्रॉफिट की है मैं अपने चैनल पर डालता रहता हूँ, जिससे पब्लिक का फ़ायदा होता रहता है। और वो तो कह रहे हैं कोई भी मिस्त्री नहीं बताता इन चीज़ों को, लेकिन अपन कोई दिक्कत नहीं है, अपन अपनी जनता के लिए काम करते हैं। तो ये भाई ये देख लो, इसको भी यानी सेटिस्फाइड हो चुका है, मतलब यानी आवाज़ बिल्कुल। अब जब मैं कंपनी में गया था, मेरे को 12-13 हज़ार रुपये का खर्चा बताया था उन्होंने कि भैया ये खुलेगा, ये होगा, इसमें कैंची वगैरह क्या बताई थी आपको? कैंची खत्म, कैंची की नहीं डलेगी और शॉकर नहीं डलेंगे, 2 दिन गाड़ी छोड़नी पड़ेगी आपको, 12-13 हज़ार रुपये का खर्चा बैठेगा आपको। ये देखो यानी ये बताया था 12 से 13 हज़ार कंपनी, मैं कंपनी, यानी ये भाई है ना ज़्यादातर टाइम कंपनी में दिखवाते हैं। जयपुर से यहाँ लेके आया हूँ मैं लालसोट गाड़ी, यानी जयपुर से लालसोट आए हैं भाई। बाकी गाड़ी यानी डॉक्टर साहब है जिनकी है, जो यहाँ जयपुर लालसोट चलती रहती है, लेकिन इनको कंपनी में गए थे तो कंपनी में इनको जो पीछे कैंची होती है ना वो ख़त्म बताई, पूरी स्प्रिंग ख़त्म बताई और शॉकर वगैरह ये सब बताए थे। लेकिन मैंने सिर्फ एक शॉकर चेंज किया और गाड़ी कंप्लीट है। देखो तो इस तरीके से होता है दोस्तों। देखो एक तो होता है कि अपन बिना वजह चीज़ों को नहीं डाल दें, और दूसरी बात कंपनी में देखने नहीं देते कि तुम क्या काम कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो। और यहाँ पे मैंने सामने बैठ के देखा था, भैया ने केवल शॉकर चेंज किए हैं, बाकी और कोई चीज चेंज नहीं की है। ये देखो तो इन चीज़ों से दोस्तों मैं ये चीज़ें वीडियो तो इसीलिए डालता हूँ ताकि आप खुद लोग भी अपने आप को गाड़ी को खुद चेक कर सको, खुद अपनी गाड़ी का प्रॉब्लम का सोल्यूशन खुद कर सको, ताकि आप लोगों को जो फालतू चीज़ें चेंज होती ना आपकी, वो चेंज नहीं करानी पड़े। भाई जैसे मान लीजिए अभी इसकी स्प्रिंग वगैरह सब चेंज होती है, अगर ये वहाँ करवाते तो वो चीज़ों की ज़रूरत थी नहीं गाड़ी में, और बिना वजह वो चेंज कराना। अभी मैं ये कह रहा हूँ, ये जो शॉकर डाल दिए ना, मिनिमम बता रहा हूँ 3 साल तक तो इनको दोबारा शॉकर की तरफ झांकने की जरूरत ही नहीं है, पीछे की तरफ। तो चलो चलते हैं, आप करेंगे और भी काम है अभी बहुत सारे काम। तो आई होप वीडियो आपको पसंद आए हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जो बेहतरीन होगी और कोई ना कोई ऐसी मैकेनिकल नॉलेज जो पब्लिक प्रॉफिट की होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग वीडियो।